बोले एक झाड़ू लगाने वाली झाड़ूदार को किसी राजा ने अपने महल में रख लिया। तो अब राजा ने उसको अपना लिया, रानी बना के महल में रख लिया। तो लोग उसकी निंदा करने लगे, अरे बताओ राजा एक झाड़ू वाली को घर में रख लिया, महल में रख लिया। तो जब निंदा होने लगी तो राजा ने उसको त्याग दिया। अब त्याग दिया तो झाड़ू वाली का क्या बिगड़ा, वो तो पहले भी झाड़ू लगाती थी, अब राजा ने त्याग दिया तो फिर अपना डलिया झाड़ू उठाया, फिर सड़क पर निकल गई। पर इससे राजा की कितनी निंदा होगी। लोग झाड़ू लगाते देखकर कहेंगे अरे देखो देखो ये वही है जिसको राजा ने एक बार अपना बना लिया था, यही वही है जिसको राजा ने रख लिया था, ये वही है जिसको राजा ने अपना महल में रख लिया था। तो निंदा राजा की होगी कि उसकी होगी? राजा का नाम बदनाम होगा। एक तो रानी बना लिया, महल में रख लिया, और अब झाड़ू लगा रही है। संत बड़ी प्यारी बात कहते हैं, बोले हम तो उस झाड़ूदार की तरह हैं, हमें ठाकुर जी ने अपना बना लिया। अब अपना बना लिया तो हम तो उनके हो गए। अब यदि वो हमारे दोषों को, हमारी बुराइयों को देखकर हमें छोड़ देंगे तो संसार में पड़े रहेंगे। पर उनकी निंदा होगी कि देखो भैया एक बार अपना लिया था फिर छोड़ दिया, एक बार अपना बना के फिर संसार में छोड़ दिया, पर भटकते नजर आएंगे तो लोग उनके नाम को बदनाम करेंगे। पतित पावन है नाम तिहारो। क्या बढ़िया हमारे सूरदास जी गाते हैं, अब गुण चिते ना धरो, अब गुण चिते ना धरो, अब गुण चिते ना धरो, अब गुण चिते ना धरो। समदर्शी है नाम तिहारो, समदर्शी है नाम तिहारो, समदर्शी है नाम तिहारो, समदर्शी है नाम तिहारो। चाहो तो पारी करो, चाहे तो पार करो, अब गुण चिते ना धरो, अब गुण चिते ना धरो, अब गुण चिते ना धरो, अब गुण चिते ना धरो। प्रभु आपका नाम समदर्शी है, आपके लिए सब एक जैसे हैं। भले ही मुझ में दोष हैं, अवगुण हैं, कमियां हैं, पर आप उस पर ध्यान मत दीजिए क्योंकि आपका नाम समदर्शी है। एक लोहा पूजा में राखो, लोहा पूजा में राखो, एक घर पधि की धरो, एक गर्भवत की धरो, एक लोहा पूजा में धारो, एक घर बधिक धरो। बहुत ध्यान से समझिएगा, एक लोहा वो भी है जो पूजा के स्थान में रखा है, घंटी बनकर या पूजा का पात्र बनकर वो भगवान की पूजा में उपयोग हो रहा है। और एक लोहा वो है जो कसाई के घर में रखा है, जिससे वो आए दिन पशुओं को मार रहा है, मांस काट रहा है। तो दोनों है तो लोहा, पर एक पूजा में है, एक कसाई के घर में है। पर क्या पारसमणि ये भेद देखेगी कि ये पूजा का लोहा है और ये कसाई के घर का लोहा है? पारसमणि भेद नहीं करती। पारसमणि छूने से पूजा का लोहा भी सोना बन जाएगा और पारसमणि के छूने से कसाई के घर का लोहा भी सोना बन जाएगा, उसमें कोई भेद नहीं है। तो जब पारसमणि भेद नहीं कर रही है तो प्रभु आप तो समदर्शी हैं, आप क्यों भेद करेंगे? आप हम जैसों को पारस की तरह छू करके और मूल्यवान बना दीजिए। एक लोहा पूजा में राखो, एक लोहा पूजा में राखत, एक घर पधि के धरो, एक घर बंधिक धरो। यह दुविधा पारस नहीं जानत, यह दुविधा पारस नहीं जानत, कंचन करत खरो,
वंचन करत धरो। प्रभु जी मेरे अवगुण चिते ना धरो। प्रभु जी मेरे अवगुण चित न धरो। हरि जी मोरे अवगुण चिते ना धरो। प्रभु जी मोरे अवगुण चित न धरो। एक नदिया एक नार कहावत। एक नदिया एक नार कहावत। मैं लगी तीर भरो। मैं लोहीर भरो। जब दोनों मिल एक बरन भई। जब दोनों एक बरन भय। सुर सरि नाम पढ़ो। सुर श्री नाम पढ़ो। एक नदिया है और एक नाला है, तो नाला भी गंगा जी में मिला और नदिया भी गंगा जी में मिल गई। तो नाला गंगा जी में मिल जाने के बाद नाला कहलाएगा क्या? क्या कहलाएगा? गंगा जी। अब चाहे नदिया गंगा जी में मिल जाए तो वो भी गंगा जी है, और नाला गंदा भी गंगा जी में मिल गया तो भी वो गंगा जी है। एक नदिया एक नाल कहावत, मैलो ही नीर भरो। और जब दोनों मिल एक भरण भय, तो सुरसरी नाम परो। तो प्रभु उस गंदे के नाले की तरह ही तो मैं हूँ, और आपके चरणों में आप मिला तो फिर आपका हो गया। पर इसलिए आप मेरा त्याग मत करिए। आवे गुण चिते ना धरो। आवे गुण चिते ना धरो। अवगुण चित न धरो। अवगुण चित न धरो। समदर्शी है नाम तिहारो। समदर्शी है नाम तिहारो। समदर्शी है नाम तिहारो। समदर्शी है नाम तिहारो। चाहो तो पारे करो। चाहे तो पार करो। आवे गुण चिते ना धरो। मेरे आवे गुण चिते ना धरो। अवगुण चित न धरो। अवगुण चित न धरो। आवे गुण चिते ना धरो। आवे गुण अवगुण चित न अवगुण चित न धरो। प्रभु मेरे अवगुण चित ना धरो।